एक ये पेयर है, मादी अंदर बैठी है। सारे पेयर लगे हुए हैं, तकरीबन 100 पेयर लगाओ। 100 पेयर है, ठीक है माशाल्लाह। सब अंडों पे हैं, जबरदस्त माशाल्लाह। एक ये रहा, ये देखें, ये आपको दिखाते हैं, ये इसका बॉक्स खोला, ये देखें माशाल्लाह जी, अंडों बच्चों पे ये अंडे आए हुए हैं। कितने, 1 2 3 अंडे हैं जी, जबरदस्त माशाल्लाह। अच्छा, अब आगे चलते हैं। आओ इधर भी आ जाओ। ये देखें जी, ये दूसरा बॉक्स है, ये इसके नीचे है। और ये देखें जी माशाल्लाह ज़बरदस्त, ये मादी बैठी हुई है। 1 2 3 अंडे हैं। नर इसका बाहर है, ये देखें जी, ये नर है इसका। आओ आओ इसमें ये देखें जी, ये आपको दिखाते हैं, ये मादी मादी हाँ, ये माशाल्लाह जी ज़बरदस्त। ये 4 अंडे हैं और मादी की तरह बाहर आ गई जी, अभी भी है ये बाहर। ये देखें, ये बैठी है, नर इसका वो बैठा हुआ ऊपर। ये देखें जी नीचे, आपको दिखाते हैं, ये देखें जी, खोलें जी। इसका मेल किधर है? अंदर ही है, अंदर बैठा है। ऊपर चढ़ा हुआ है, वो दोनों बैठे हैं, लेकिन इधर से रोशनी मार रही है, नजर आ रहा है इधर से। माशाल्लाह। बच्चे खाइए, बच्चे खाइए खाइए खाइए।